दोस्तों, क्या आपके मोबाइल फ़ोन का जो साउंड है उससे आपके मोबाइल फ़ोन में एकदम आवाज़ ही नहीं आ रही, मतलब आप सॉन्ग सुनते हैं या फिर आपको कॉल आता है, आपको आवाज़ ही नहीं मिलता है कि कॉल आया है, या फिर अच्छा एक्सपीरियंस ही नहीं मिल रहा आपको अपने मोबाइल फ़ोन के साउंड से। अगर आप सेंटर जाना चाहते हैं, मतलब सर्विस सेंटर जा रहे हैं, तो इस वीडियो को प्लीज़ देख लीजिए, क्योंकि दोस्तों बिना आप सर्विस सेंटर जाए अपने मोबाइल फ़ोन की सेटिंग से इसे अपने मोबाइल फ़ोन के साउंड प्रॉब्लम को ठीक कर सकते हैं। जी हाँ, बिल्कुल सही सुना दोस्तों, ऐसी-ऐसी ट्रिक मैं आपके मोबाइल फ़ोन में बताने वाला हूँ, सेटिंग बताने वाला हूँ, जिन्हें आप अपने मोबाइल फ़ोन में बस एक बार अप्लाई कर दो, उसके बाद आपके मोबाइल फ़ोन जो है ना, ये जो स्पीकर है ना, वो एकदम फुल आवाज़ आ जाएगी, मतलब कह सकते हैं एकदम बढ़िया नया स्पीकर हो जाएगा ये सारी सेटिंग करके। दोस्तों, मैंने इससे पहले ये अलग सेटिंग आपको बताई थी, कई सेटिंग है उसकी। तो सबसे पहले सेटिंग दोस्तों, फ़िल्टर करके साउंड से आप अपनी सेटिंग बताऊँगा, उसको बताने वाला हूँ दोस्तों। सेटिंग जी, मतलब सेटिंग से आप अपने मोबाइल फ़ोन की साउंड प्रॉब्लम्स को फॉलो सब ठीक कर सकते हैं। दोस्तों, वीडियो को ध्यान से देखिएगा, आपका साउंड और वाइब्रेशन को बढ़ाने में सबसे पहली सेटिंग यहाँ पर आपको वही बताऊँ। अगर आपको ये सारे मतलब यहाँ पर पता नहीं है, तो इन सब यहाँ से सबसे पहले आप एक बार मोबाइल फ़ोन में प्रेस कीजिए, आपको सबसे पहले सेट कर देना है। उसके बाद एक और सेटिंग दिखाई देगी, एडवांस पर क्लिक कर दें, डू नॉट डिस्टर्ब। अब ये ऑन होता है, मतलब कभी-कभी हमारे मोबाइल फ़ोन में ये सेटिंग ऑन हो जाती है। अब ये ऑन होती है ना, आपको मोबाइल फ़ोन में जो जब कॉल आएगा या फिर कुछ भी मीडियम, मतलब कुछ भी गेम खेलोगे ना, एकदम ना के बराबर आपको आवाज़ मिलेगी, बस इसको ऑफ कर देना है। मतलब इसका कोई नुकसान नहीं है, ऑफ करने का बल्कि फ़ायदा होगा आपको, आपके मोबाइल फ़ोन का साउंड का जो प्रॉब्लम है वो थोड़ा-सा फिक्स होगा। अगर आप अपने मोबाइल फ़ोन के साउंड को इंक्रीज़ करना चाहते हैं, आवाज़ को इंक्रीज़ करना चाहते हैं, तो उसके लिए